हेलो दोस्तों, आज हम आपको पढ़ाएंगे बर्ड्स। पहला है कुकू। इसकी स्पेलिंग होती है CUCKOO, कुकू। उसके बाद है क्रो। इसकी स्पेलिंग होती है CROW। उसके बाद है बुलबुल। इसकी स्पेलिंग होती है BULBUL, बुलबुल। उसके बाद है पैरोट। इसकी स्पेलिंग होती है PARROT, पैरोट। उसके बाद है स्प्रो। इसकी स्पेलिंग होती है SPARROW, स्प्रो। उसके बाद है मैना। इसकी स्पेलिंग होती है MYNA, मैना। उसके बाद है आउल। इसकी स्पेलिंग होती है OUOWL, आउल। उसके बाद है ईगल। इसकी स्पेलिंग होती है EAGLE, ईगल। उसके बाद वुड पीकर। इसकी स्पेलिंग होती है WOOD, वुड, PECKER, पीकर। उसके बाद है पीकॉक। इसकी स्पेलिंग होती है PEACOCK, पीकॉक। उसके बाद है कॉक। इसकी स्पेलिंग होती है COCK। उसके बाद है डक। इसकी स्पेलिंग होती है DUCK। उसके बाद है हन। इसकी स्पेलिंग होती है HEN। उसके बाद है पिगन। इसकी स्पेलिंग होती है PIGEON। बाय बाय दोस्तों।